Okay, so in this video lecture, we will learn about the design concepts of two-way simply supported as well as continuous slabs, how to calculate the bending moment and bending moment coefficients for the simply supported as well as the continuous two-way slabs. And moreover, in this video lecture, we will learn about the torsion reinforcement, how to what is the specification according to IS 456, how to place them, and what should be the quantities. So let's start quickly. So at first, let's recapitulate what do we mean by say two-way RCC slab. So slab ke case mein hum logo ne dekha ki slab mein do length hota hai, do direction mein. Shorter direction mein a length hum log mante hai aur longer direction ka jo length hota hai usse hum log LY mante hai. So two-way slab hum log bolenge usi type of RCC slab ko jiska ratio of longer span to the shorter span is less than equals to 2. So ये चीज़ हम लोग देखे थे, okay? और one more thing कि जब two-way slab है, two-way slab के लिए हम लोग देखे थे कि जो load distribute होता है a दोनों direction में, shorter direction as well as longer direction में load distribute होता है, sort of trapezoidal load distribution होता है. So longer direction में भी load distribute होता है, जो total amount of load है, उसका कुछ portion longer direction में distribute होता है, कुछ portion shorter direction में distribute होता है. और one way slab के लिए हम लोगों ने क्या देखा था कि बस एक ही direction along the shorter direction load distribute होता है. तो और एक point, पहला point कि इसका जो ratio है longer span to the shorter span that should be less than or equals to 2. दूसरा कि two way slab के लिए load दोनों direction में distribute होता है, load is distributed in both the direction. Okay, so load अगर दोनों direction में distribute हो रहा है तो obviously ये जो slab है दोनों direction में bend करेगा, both the direction it will bend. दोनों direction में अगर bend कर रहा है then हमें दोनों ही direction में main reinforcement को calculate करके main reinforcement को place करना होगा. Okay, so हम लोग क्या जानते हैं कि हम लोग पहले shorter direction का reinforcement को निकालेंगे, then shorter direction का reinforcement को पहले हम लोग place करेंगे along the shorter direction, then हम लोग जो longer direction है longer direction का bending moment calculate करेंगे, उसके corresponding कितना AST लगेगा उसे निकालेंगे, then we will place the longer direction bar like this इसके ऊपर. तो टू ए स्लैब के लिए हम लोगों ने क्या देखा कि दोनों डायरेक्शन में लोड डिस्ट्रीब्यूट हो रहा है, दैट मीन्स हमें लोड दोनों डायरेक्शन में मोमेंट को कैलकुलेट करना होगा, देन उस मोमेंट के कॉरेस्पॉन्डिंग जितना डेप्थ लगेगा उसे कैलकुलेट करना होगा एंड द रेनफोर्समेंट्स कि कितना रेनफोर्समेंट हमें अलॉन्ग द शॉर्टर डायरेक्शन देना होगा, कितना रेनफोर्समेंट हमें अलॉन्ग द लॉन्गर डायरेक्शन देना होगा. ओके, सो जो टू ए स्लैब होता है जनरली दो काइंड ऑफ टू ए स्लैब्स होता है. फर्स्ट two-way simply supported slabs, जो two-way slabs तुम्हारा supported होगा, चारों जो sides है slab का चार sides होता है, तो चारों sides अगर simply supported है walls के ऊपर हो सकता है. so एक है two-way simply supported slab जो कि जो चारों इसका edges है that are discontinuous and supported simply supported, उसका जो supports है that are type of simply support. okay, so simply supported two-way slab के लिए हम लोग अगर इसके ऊपर तो लोड आएगा ऑब्वियसली, एक हम लोगों ने सेक्शन लिया तो इसके ऊपर लोड आएगा. सो लोड आएगा तो अगर इसका हम लोग डिफ्लेक्शन प्रोफाइल देखेंगे सो ए सॉर्ट ऑफ ऐसे डिफ्लेक्ट करेगा, दैट मींस डिफ्लेक्शन प्रोफाइल से हमें ये पता चल रहा है कि सेंटर पे हमें पॉजिटिव बेंडिंग मोमेंट मिलेगा और जो सपोर्ट है सिंपली सपोर्टेड है तो सपोर्ट पे तुम्हारा बेंडिंग मोमेंट जीरो होगा. तो हमें एक्स डायरेक्शन के लिए भी एक bending moment value मिलेगा, y direction के लिए bending moment का value मिलेगा. so what should be that bending moment, पहले हमें ये जानना होगा कि कितना amount of load x direction और y direction में जा रहा है. तो एक था two-way slab हो सकता है simply supported two-way slabs, और एक हो सकता है that is continuous simply जो two-way slabs है. so continuous two-way slabs that means कि यहाँ पे देखो एक plan है, तो इसे grid plan बोल सकते हो slab का. तो यहाँ पे देखो बहुत सारा panel है, स्लैब पैनल वन, स्लैब पैनल टू, स्लैब पैनल थ्री, ऐसे करके बहुत सारा पैनल्स है.
हर एक पैनल के लिए देखो कि एज कंडीशंस अलग अलग है। जैसे कि सिंपली सपोर्टेड केस में क्या देखा कि चारों एज डिसकंटिन्यूअस है और सिंपली सपोर्टेड है। बट इस केस में देखो, अगर हम लोग एज 5 को स्लैब जो पैनल है, इस पैनल नंबर 5 को कंसिडर करेंगे, तो क्या देख रहे हैं, इस पैनल का जो चार एज है, इस डायरेक्शन में देखो कंटिन्यूअस है, इस डायरेक्शन में भी कंटिन्यूअस, इस डायरेक्शन में भी कंटिन्यूअस, इस डायरेक्शन में भी कंटिन्यूअस, मतलब एज 5 जो है इसका चारों डायरेक्शन कंटिन्यूअस है। बट अगर हम लोग एज 1 को कंसिडर करेंगे तो क्या देख रहे हैं, दोनों डायरेक्ट जो दो एजेस है, इन दोनों एजेस डिसकंटिन्यूअस है, बाकी दो एजेस कंटिन्यूअस है। वैसे ही डिफरेंट देखो, डिफरेंट पैनल वाइज हमें इस 2A स्लैब को डिजाइन करना होगा अकॉर्डिंग टू डिफरेंट पैनल्स। और पैनल्स को 2A स्लैब तभी बोल पाएंगे जब ईच पैनल का LOI बाई LX रेशियो लेस देन और इक्वल्स टू 2 होगा। नाउ अगर इस कंटिन्यूअस स्लैब का हम लोग यहाँ पे एक, यहाँ से मान लो कि एक सेक्शन लिया और हम लोग देख रहे हैं इसका डिफ्लेक्शन प्रोफाइल को देखेंगे, तो ये ऐसा दिखेगा से ए बी सी डी ई। नाउ इसके ऊपर लोड आ रहा है, ऑब्वियसली जो लोड स्लैब के ऊपर आता है वो हम लोग क्या कंसिडर करते हैं कि ये इन द फॉर्म ऑफ यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड लोड एक्ट हो रहा है। तो इसका अगर हम लोग डिफ्लेक्शन प्रोफाइल देखेंगे तो देखो ये डिफ्लेक्शन प्रोफाइल नीचे दिख रहा है। तो इस डिफ्लेक्शन प्रोफाइल से हम लोगों को क्या पता चल रहा है कि जो सेंटर है, सेंटर ऑफ ईच पैन, सेंटर ऑफ ईच पैन पे पॉजिटिव मोमेंट और सैगिंग मोमेंट हो रहा है, बट सपोर्ट पे हॉगिंग मोमेंट या फिर नेगेटिव मोमेंट हो रहा है। सिमिलरली इस डायरेक्शन में भी देखेंगे तो वैसा ही कंडीशन आएगा। तो द क्वेश्चन इज कि पॉजिटिव बेंडिंग मोमेंट आ रहा है कंटिन्यूअस के लिए, नेगेटिव बेंडिंग मोमेंट आ रहा है, तो बेंडिंग मोमेंट का वैल्यू अलोंग द एक्स डायरेक्शन, अलोंग द वाई डायरेक्शन हम लोग कैसे निकाल पाएंगे। तो पहले हम लोग कोडल प्रोविजन, कोड में इसके लिए फॉर्मूलाज दिया हुआ है उसमें देखते हैं, उसके बाद हम लोग सिंपली सपोर्टेड केस के लिए उस फॉर्मूला को डिराइव करके देखेंगे कि उस कोड ने जो फॉर्मूला बोला है कहाँ से आया है। तो इस केसेस के लिए मैक्सिमम बेंडिंग मोमेंट फॉर 2A स्लैब के लिए कोड पेज नंबर 90 एनेक्सा डी में दिया हुआ है, डी 1.1। देखो मैक्सिमम बेंडिंग मोमेंट पर यूनिट विद इन ए स्लैब, ऑब्वियसली स्लैब के लिए हम लोग 1 मीटर ऑफ विद को कंसिडर करके कैलकुलेशन करते हैं, इसीलिए 1 मीटर ऑफ विद के लिए बेंडिंग मोमेंट दिया हुआ है। से मान लो कि ये शॉर्टर डायरेक्शन है, शॉर्टर डायरेक्शन का एक पैनल का शॉर्टर डायरेक्शन लिया सिंपली सपोर्टेड केस, और एक मान लो कि ये लॉन्गर डायरेक्शन है से LX, और एक लॉन्गर डायरेक्शन लिया LY। सो जो मैक्सिमम बेंडिंग मोमेंट होगा अलोंग द एक्स डायरेक्शन बोला है अल्फा एक्स डब्ल्यू इंटू एल एक्स स्क्वायर। सो यहाँ पे अल्फा एक्स क्या है, दैट इज द बेंडिंग मोमेंट कोएफिशिएंट, बेंडिंग मोमेंट कोएफिशिएंट। डब्ल्यू क्या है, दैट इज द फैक्टर्ड लोड और डिजाइन लोड विच इज कमिंग टू द स्लैब। एल एक्स क्या है, दैट इज द स्पैन ऑफ शॉर्टर डायरेक्शन। सिमिलरली अगर हमें वाई डायरेक्शन का मोमेंट चाहिए तो एम वाई शुड बी इक्वल्स टू अल्फा वाई डब्ल्यू इंटू एल एक्स स्क्वायर। यहाँ पे अल्फा वाई क्या है, दैट इज ऑल्सो ए बेंडिंग मोमेंट कोएफिशिएंट। नाउ ये जो बेंडिंग मोमेंट कोएफिशिएंट यहाँ पे लिखा अल्फा एक्स और अल्फा वाई, इनका वैल्यूज डिपेंड करता है एल वाई बाई एल एक्स रेशियो के ऊपर और एज कंडीशन के ऊपर। एज कंडीशन कब आएगा, जब हम लोग कंटिन्यूअस स्लैब का एक एक पैनल को आइडेंटिफाई करके डिजाइन करने जाएंगे। तो टेबल नंबर 26 में दिया हुआ है फॉर कंटिन्यूअस स्लैब्स के लिए अल्फा एक्स और अल्फा वाई का वैल्यू, और फॉर सिंपली सपोर्टेड स्लैब के लिए टेबल नंबर 27, टेबल नंबर 27 पेज नंबर 91 में दिया हुआ है फॉर सिंपली सपोर्टेड स्लैब के लिए ये जो बेंडिंग मोमेंट का कोएफिशिएंट है अल्फा एक्स और अल्फा वाई का वैल्यू कितना होगा। तो पहले हम लोग सिंपली सपोर्टेड केस के लिए देखते हैं। तो ये टेबल नंबर 27 है, पेज नंबर 91 में दिया हुआ है, बेंडिंग मोमेंट कोएफिशिएंट्स फॉर स्लैब स्पेनिंग इन टू डायरेक्शन एट राइट एंगल सिंपली सपोर्टेड ऑन फोर साइड्स। पेज नंबर 91 टेबल नंबर 27 में अल्फा एक्स और अल्फा वाई का वैल्यू फॉर ए सिंपली सपोर्टेड 2A स्लैब के लिए दिया हुआ है। तो अगर हम लोगों को कोई भी स्लैब को जिसे डिजाइन कर रहे उसका हमें LY और LX पता है, तो LX और LY हमें पता है तो इसका रेशियो मिल जाएगा और हमें फैक्टर लोड भी पता होगा। तो अभी अगर हमें बेंडिंग मोमेंट कोएफिशिएंट मिल चुका है और फैक्टर लोड पता है, डायरेक्शंस पता है और स्पैन पता है, तो हम लोग आसानी से एम एक्स का वैल्यू भी निकाल सकते हैं अल्फा एक्स डब्ल्यू इंटू एल एक्स स्क्वायर करके,
और एम वाई का भी वैल्यू निकाल सकते हैं अल्फा वाई, देखो अल्फा वाई का भी वैल्यू दिया हुआ है डब्ल्यू इंटू एल एक्स स्क्वायर करके। दोनों ही केसेस में शॉर्टर स्पैन को ही यूज किया गया है। अभी इसका हम लोग डेरिवेशन देखेंगे। तो सिंपली अगर हम लोगों के पास एक सिंपली सपोर्टेड स्लैब है तो हम लोग इस टेबल से बेंडिंग मोमेंट कोफिशियंट का वैल्यू निकाल पाएंगे, उसके बाद मोमेंट कैलकुलेट करेंगे, देन डिजाइन को प्रोसीड कर पाएंगे। लेटर ऑन हम लोग देखेंगे प्रॉब्लम्स भी सॉल्व करेंगे बेस्ड ऑन दिस बेंडिंग मोमेंट एंड बेंडिंग मोमेंट कोएफिशिएंट्स। तो पहले हम लोग सिंपली सपोर्टेड केस के लिए ये जो फॉर्मूला कोड ने दिया है एम एक्स इजिकल्स टू अल्फा एक्स डब्ल्यू एल एक्स स्क्वायर एंड एम वाई अल्फा एक्स डब्ल्यू इंटू एल एक्स स्क्वायर, ये कहाँ से आते हैं सिंपली सपोर्टेड केस के लिए देख लेते हैं। और ये जो फॉर्मूला है कोड ने बोला है ए फॉर्मूला दिस फॉर्मूलाज आर वैलिड फॉर सिंपली सपोर्टेड एज वेल एज कंटिन्यूअस स्लैब्स। जो वैरी करेगा वो वैरी करेगा तुम्हारा अल्फा एक्स और अल्फा वाई का वैल्यू। सिंपली सपोर्टेड के लिए टेबल नंबर 27 में दिया हुआ है और कंटिन्यूअस के लिए टेबल नंबर 26 में दिया हुआ है। अभी 26 में जाएंगे और उस चीज को एक्सप्लेन भी करेंगे। तो पहले हम लोग सिंपली सपोर्टेड केस के लिए ये जो टू ए स्लैब के लिए अभी डिराइव करके देखते हैं कि वो जो फॉर्मूला कोर्ट ने देखा वो कैसे आ रहा है। तो पहले एक हम लोगों ने टू ए स्लैब कंसिडर किया जिसका शॉर्टर स्पैन का लेंथ है एल एक्स, लॉन्गर स्पैन का लेंथ है एल वाई। अभी कंसिडर करते हैं कि स्लैब के ऊपर जो लोड आता है दैट इज डब्ल्यू पर मीटर स्क्वायर। लेट कंसिडर डब्ल्यू किलो न्यूटन पर मीटर स्क्वायर लोड इज एक्टिंग ऑन द स्लैब। और टू ए स्लैब के लिए मैंने क्या देखा हम लोगों ने कि जो लोड एक्ट हो रहा है उसका कुछ पोर्शन शॉर्टर डायरेक्शन में जा रहा है, कुछ पोर्शन लॉन्गर डायरेक्शन में जा रहा है। तो ये भी कंसिडर करो कि इस डब्ल्यू टोटल लोड का कितना पोर्शन एक्स डायरेक्शन में जा रहा है। सो लेट कंसिडर डब्ल्यू एक्स दैट इज द पोर्शन ऑफ टोटल लोड डिस्ट्रीब्यूटेड अलोंग द शॉर्टर डायरेक्शन। एंड से डब्ल्यू वाई दैट इज द पोर्शन ऑफ टोटल लोड which is distributed along the longer direction। तो हम लोग अभी क्या लिख सकते हैं कि टोटल लोड W इज इक्वल्स टू डब्ल्यू एक्स प्लस डब्ल्यू वाई, मतलब टोटल लोड का डब्ल्यू एक्स पोर्शन एक्स डायरेक्शन में जा रहा है एंड डब्ल्यू वाई पोर्शन वाई डायरेक्शन में जा रहा है। तो एक इक्वेशन मिला। अभी हम लोग क्या करेंगे इस स्लैब का सेंटर पे हम लोग एक स्ट्रिप कंसिडर करेंगे अलोंग द एक्स डायरेक्शन। ओके, तो एक्स डायरेक्शन में एक स्ट्रिप कंसिडर किया एंड अलोंग द वाई डायरेक्शन उसी सेंटर के थ्रू अलोंग द वाई डायरेक्शन भी हम लोगों ने एक स्ट्रिप को कंसिडर किया। तो दैट वन इज द सेंटर। ओके, तो इन दोनों स्ट्रिप को चलो अलग करके देखते हैं। सो ए एक्स डायरेक्शनल स्ट्रिप है जिसका लेंथ एल एक्स, जो एक्स डायरेक्शनल स्ट्रिप हम लोगों ने लिया दिस वन, इसका लेंथ कितना है एल एक्स और इसके ऊपर जो यूडीएल आ रहा है उसका वैल्यू है डब्ल्यू एक्स। तो सिंपली सपोर्टेड लेंथ एल एक्स, उसके ऊपर यूडीएल आ रहा है डब्ल्यू एक्स किलो न्यूटन और डब्ल्यू एक्स वट एवर यूनिट इट इज डब्ल्यू एक्स पर मीटर स्क्वायर के हिसाब से। तब जब लोड आएगा देन ये तो सिंपली सपोर्टेड बीम जैसा एक्ट करेगा तो इसमें डिफ्लेक्शन होगा। तो जो मैक्सिमम सेंट्रल डिफ्लेक्शन होता है, मैक्सिमम सेंट्रल डिफ्लेक्शन उसका वैल्यू कितना होता है 5/384 डब्ल्यू एक्स एल टू दावर एल एक्स टू दावर 4/EI। तो यहाँ पे लिखो लेट कंसिडर ए स्ट्रिप थ्रू the center along the
आउट डायरेक्शन। नाउ तो मैक्सिमम डिफ्लेक्शन, मैक्सिमम डिफ्लेक्शन और स्लैश सेंट्रल डिफ्लेक्शन भी बोल सकते हैं हम लोग, सेंट्रल डिफ्लेक्शन कितना होता है सिंपली सपोर्टेड केस के लिए, तो डेल एक्स लिखते हैं हम लोग 5/384, डब्ल्यू एक्स आ रहा है तो डब्ल्यू एक्स, एल एक्स लेंथ है टू द पावर 4/EI। सिमिलरली हम लोग वाई डायरेक्शन पे भी वैसा ही एक स्ट्रिप को कंसिडर करते हैं, सो अगेन राइट इट डाउन, लेट कंसिडर ए स्ट्रिप थ्रू द सेंटर अलोंग द लॉन्गर डायरेक्शन। लॉन्गर डायरेक्शन स्ट्रिप लिया, उसके ऊपर लोड आ रहा है डब्ल्यू वाई, तो मैक्सिमम डिफ्लेक्शन ए भी डिफ्लेक्ट करेगा, तो मैक्सिमम सेंट्रल डिफ्लेक्शन जो होगा दैट विल बी अगेन 5/384 डब्ल्यू वाई एल वाई टू द पावर 4/EI। EI क्या है, फ्लेक्सरल रिजिडिटी। तो लॉन्गर डायरेक्शन लिया, नाउ डेल वाई, डेल वाई क्या है लिखो, मैक्सिमम डिफ्लेक्शन प्लस सेंट्रल डिफ्लेक्शन अलोंग द लॉन्गर स्पैन, ए भी हुआ कितना 5/384 डब्ल्यू, कौन सा डब्ल्यू आ रहा है डब्ल्यू वाई एल वाई टू द पावर 4/EI। अभी देखो एक्स डायरेक्शन में जब स्ट्रिप कंसिडर किया था उसके लिए मैक्सिमम डिफ्लेक्शन ए था, वाई डायरेक्शन में मैक्सिमम डिफ्लेक्शन ए था। नाउ द क्वेश्चन इज जब ए स्लैब एज ए होल डिफ्लेक्ट करेगा तो ए सेंटर पे तो डिफ्लेक्शन एक ही होगा, दोनों डायरेक्शन पे तो अलग अलग से डिफ्लेक्शन नहीं देगा ना, मतलब जो सेंट्रल डिफ्लेक्शन होगा वो कांस्टेंट होगा। वो क्या मीन कर रहा है, वो मीन कर रहा है कि तुम्हारा जो एक्स डायरेक्शनल डिफ्लेक्शन और वाई डायरेक्शनल डिफ्लेक्शन दोनों सेम है, तो हम लोग क्या लिख सकते हैं डेल एक्स इज इक्वल टू डेल वाई। सो अभी लिखो डेल एक्स का वैल्यू 5/384 डब्ल्यू एक्स एल एक्स टू द पावर 4/EI इज इक्वल्स टू 5/384 वाई एल वाई टू द पावर 4/EI। सो पहला वाला जो पोर्शन और EI कैंसिल आउट हो जाएगा, तो हम लोग यहाँ से डब्ल्यू एक्स को लिख सकते हैं क्या डब्ल्यू वाई देन एल वाई बाई एल एक्स टू द पावर 4 एंड वी कैन राइट डब्ल्यू वाई एज डब्ल्यू एक्स ब्रैकेट में एल एक्स बाई एल वाई टू द पावर 4। सो हमें डब्ल्यू एक्स का वैल्यू डब्ल्यू वाई के टर्म में और डब्ल्यू वाई का वैल्यू डब्ल्यू एक्स के टर्म में मिला, बट हमें चाहिए डब्ल्यू एक्स और डब्ल्यू वाई का वैल्यू टोटल लोड के टर्म में कि टोटल लोड का कितना हिस्सा इधर जा रहा है। तो हम लोग का जो पहला इक्वेशन था उसमें इन दोनों वैल्यूज को पुट करेंगे, तो पहला इक्वेशन क्या था कि टोटल लोड डब्ल्यू इज इक्वल टू डब्ल्यू एक्स प्लस डब्ल्यू वाई। नाउ हमें क्या पहले निकालेंगे डब्ल्यू एक्स का वैल्यू इन द टर्म ऑफ डब्ल्यू, सो डब्ल्यू इज इक्वल टू डब्ल्यू एक्स प्लस, यहाँ पे देखो डब्ल्यू एक्स वाई का जो वैल्यू है उसको यहाँ पे बिठाओ डब्ल्यू एक्स ब्रैकेट में एल एक्स बाई एल वाई टू द पावर 4। तो इसे सिंप्लीफाई करते हैं डब्ल्यू इज इक्वल टू डब्ल्यू एक्स ब्रैकेट में 1 प्लस एल एक्स बाई एल वाई, अलग अलग से 4 डाल के रखो ठीक। तो हमें चाहिए डब्ल्यू एक्स का वैल्यू डब्ल्यू के टर्म में, सो डब्ल्यू एक्स विल बी इक्वल टू डब्ल्यू डिवाइडेड बाई, नीचे ये वैल्यू रहेगा तो इस वैल्यू को थोड़ा सा सिंप्लीफाई कर लेते हैं एल वाई टू द पावर 4 प्लस एल एक्स टू द पावर 4 बाई एल वाई टू द पावर 4। नाउ राइट इट डाउन डब्ल्यू एल वाई टू द पावर 4 ऊपर उठ जाएगा, तो एल वाई टू द पावर 4 बाय नीचे रहेगा एल एक्स टू द पावर 4 प्लस एल वाई टू द पावर 4। नाउ ऊपर और नीचे हम लोग एल एक्स टू द पावर 4 से डिवाइड कर देंगे, तो नेक्स्ट स्लाइड में लिखते हैं हमें क्या मिला डब्ल्यू एक्स इज इक्वल्स टू डब्ल्यू ब्रैकेट में
एल वाई टू द पावर फोर डिवाइडेड बाई एल एक्स टू द पावर फोर, ऊपर और नीचे दोनों में एल एक्स टू द पावर फोर से डिवाइड कर रहे हैं, तो वन प्लस एल वाई बाई एल एक्स टू द पावर फोर। नाउ ये जो एल वाई बाई एल एक्स है इसको एक कॉन्स्टेंट मतलब एक कोएफिशिएंट से डिनोट कर देते हैं, तो बार बार लिखना नहीं पड़ेगा। सो आर इज इक्वल्स टू मान लो एल वाई बाई एल एक्स, सो व्हाट वी कैन राइट नाउ इज W R to the power 4 divided by 1 plus R to the power 4. So हमें W X का वैल्यू मिला, और जो हम लोगों ने स्ट्रिप को कंसिडर किया था वो स्ट्रिप ऐसा था, लेंथ था X डायरेक्शन में जो स्ट्रिप को लिया था L X, और उसके ऊपर जो UDL आ रहा था उसका वैल्यू था W X. Now tell me what will be the maximum value for this case, maximum bending moment value. So maximum bending moment along the shorter span, क्या लिख सकते हम लोग, एम एक्स इज इक्वल टू डब्ल्यू एक्स एल एक्स स्क्वायर बाई एट डब्ल्यू एल स्क्वायर बाई एट। नाउ पुट द वैल्यू ऑफ डब्ल्यू एक्स हियर, तो डब्ल्यू एक्स का वैल्यू कितना मिला है, डब्ल्यू ब्रैकेट में आठ टू द पावर फोर बाई वन प्लस आठ टू दी पावर फोर, और एट भी है नीचे एट डाल दो, एल एक्स स्क्वायर। नाउ इसको सिंप्लीफाई करके लिख सकते हैं, एम एक्स इज इक्वल टू अल्फा एक्स, दिस वन इज द बेंडिंग मोमेंट कोएफिशिएंट, डब्ल्यू एल एक्स स्क्वायर। कोड में यही फॉर्मूला तुम्हारा दिया हुआ है, और जो बेंडिंग मोमेंट कोएफिशिएंट अल्फा एक्स है, अल्फा एक्स इज इक्वल टू हो जाएगा वन बाई एट आर टू दी पावर फोर बाई वन प्लस आर टू दी पावर फोर, और आर क्या है, आर इज इक्वल टू एल वाई बाई एल एक्स। अभी अगर तुम लोगों के पास टेबल 27 अवेलेबल नहीं है, बट तुम लोग एल वाई बाई एल एक्स का रेशियो जानते हो, तो बस इस इक्वेशन में एल वाई बाई एल एक्स का वैल्यू पुट करो, तो अल्फा एक्स का वैल्यू मिल जाएगा, एंड दिस इज ओनली फॉर द सिंपली सपोर्टेड केस। सिमिलरली वाई डायरेक्शन के लिए भी देख लेते हैं, तो वाई डायरेक्शन के लिए क्या था, हम लोगों का पहला इक्वेशन क्या था, डब्ल्यू इज इक्वल टू डब्ल्यू एक्स प्लस डब्ल्यू वाई। अभी हम लोगों को डब्ल्यू वाई का वैल्यू निकालना होगा, सो डब्ल्यू एक्स का वैल्यू डब्ल्यू वाई के टर्म में कितना था, डब्ल्यू वाई उसके साथ एल वाई बाई एल एक्स टू द पावर फोर, वो हम लोगों ने पहले ही निकाला था। देखो डब्ल्यू एक्स इज इक्वल्स टू डब्ल्यू ब्रैकेट में एल वाई बाई एल एक्स टू द पावर फोर, नाउ प्लस डब्ल्यू वाई, दिस इज डब्ल्यू इज इक्वल्स टू, सो हमें चाहिए डब्ल्यू वाई का वैल्यू, सो डब्ल्यू इज इक्वल्स टू, इस साइड को सिंप्लीफाई करो, डब्ल्यू वाई ब्रैकेट में वन प्लस एल वाई टू द पावर फोर बाई एल एक्स टू द पावर फोर। हमें चाहिए डब्ल्यू वाई का वैल्यू, सो डब्ल्यू वाई विल बी इक्वल्स टू डब्ल्यू नीचे रह जाएगा एल एक्स टू द पावर फोर, एल एक्स टू द पावर फोर प्लस एल वाई टू द पावर फोर, सो इसको थोड़ा सा और सिंप्लीफाई कर लो, सो डब्ल्यू वाई विल बी इक्वल्स टू डब्ल्यू इंटू एल एक्स टू द पावर फोर बाई एल एक्स टू द पावर फोर प्लस एल वाई टू द पावर फोर। सो डब्ल्यू वाई का वैल्यू मतलब वाई डायरेक्शन में जितना लोड जा रहा है उसका वैल्यू हमें डब्ल्यू के टर्म में मिला, तो वाई डायरेक्शन में भी हम लोगों ने एक स्ट्रिप को लिया था जिसके ऊपर UDL का इंटेंसिटी जो आ रहा था दैट वन वाज W Y पर मीटर स्क्वायर, और लेंथ था LY। नाउ मैक्सिमम बेंडिंग मोमेंट कितना हो जाएगा, मैक्सिमम बेंडिंग मोमेंट अलोंग Y डायरेक्शन MY इज इक्वल्स टू हम लोग लिख सकते हैं WY into ly square by 8। now wy का वैल्यू यहाँ पे बिठा दो, so w ब्रैकेट में w by 8 ब्रैकेट में lx to the power 4 by lx to the power 4 plus ly to the power 4 ब्रैकेट क्लोज ly square। now इस चीज को नेक्स्ट स्लाइड में लिखते हैं,
एम वाई इज इक्वल्स टू जो हमें मिला दैट वन इज डब्ल्यू बाई एट एल एक्स टू द पावर फोर बाय एल एक्स टू द पावर फोर प्लस एल वाई टू द पावर फोर ब्रैकेट क्लोज एल वाई स्क्वायर। नाउ हम लोग क्या करेंगे, इसको एल एक्स स्क्वायर से डिवाइड करेंगे और एल एक्स स्क्वायर से मल्टीप्लाई कर देंगे। नाउ डब्ल्यू और इस पोर्शन को भी ऊपर एल एक्स टू द पावर फोर से डिवाइड करेंगे और नीचे भी एल एक्स टू द पावर फोर से डिवाइड करेंगे, बोथ साइड्स में कट हो जाएगा। सो बचा क्या रहा हम लोगों के पास, अभी डब्ल्यू बाई एट, ऊपर रहा एल एक्स टू द पावर फोर, एल एक्स टू द पावर फोर कैंसिल आउट हो जाएगा, सो वन डिवाइडेड बाय वन प्लस एल वाई टू द पावर फोर बाय एल एक्स टू द पावर फोर ब्रैकेट क्लोज एल वाई स्क्वायर बाय एल एक्स स्क्वायर इंटू एल एक्स स्क्वायर। और हम लोग आर इज इक्वल्स टू क्या माना था, एल वाई बाय एल एक्स, तो इसे सिंप्लीफाई कर लो, एम वाई इज इक्वल्स टू W by 8 ऊपर रह जाएगा R square divided by 1 plus R to the power 4 bracket close LX square। सो इसे अगर हम लोग लिखेंगे अल्फा Y into W into LX square that in वैल्यू ऑफ एम वाई। और यहाँ पे हम लोग अल्फा वाई किसे कंसिडर किया, अल्फा वाई, सो अल्फा वाई वाई वन बाई एट आर स्क्वायर डिवाइडेड बाई वन प्लस आर टू द पावर फोर। अल्फा एक्स का वैल्यू कितना था, वन बाई एट आर टू द पावर फोर बाई वन प्लस आर टू द पावर फोर। अगर आप लोगों के पास एल वाई बाई एल एक्स का वैल्यू पता है तो एक तो हम लोग फ्रॉम टेबल 27 इन कोएफिशिएंट्स का वैल्यू निकाल सकते हैं, और एल्स ये जो बेंडिंग मोमेंट कोएफिशिएंट यहाँ पे निकला, यहाँ से डायरेक्टली हम लोग बेंडिंग मोमेंट कोएफिशिएंट का वैल्यू निकाल सकते हैं। तो देखो एम एक्स और एम वाई का जो फॉर्मूला कोड में दिया हुआ है, एम वाई इज इक्वल्स टू क्या निकला, अल्फा वाई डब्ल्यू इंटू एल एक्स स्क्वायर, और एम एक्स निकला था अल्फा एक्स डब्ल्यू इंटू एल एक्स स्क्वायर। डब्ल्यू क्या है, दैट इज द फैक्टर्ड लोड, तो आ गया। नाउ व्हाट अबाउट द शेयर फोर्सेस, तो हम लोग शॉर्टर डायरेक्शन में शेयर फोर्सेस को निकाल के देखेंगे। तो शॉर्टर डायरेक्शन में क्या हो रहा है कि इसका लेंथ है एल एक्स, इसके ऊपर जो यूडीएल आ रहा था उसका वैल्यू है डब्ल्यू एक्स, तो फिर मैक्सिमम शेयर फोर्स कितना हो जाएगा along shorter direction, Vx, और shorter direction का shear force को ही design के लिए consider किया जाता है। तो क्या होता है Wx Lx by 2, WL by 2, simply supported beam with UDL। Now Wx का value हम लोगों ने कितना निकाला था, Wx का value quickly देख लेते हैं। यस हियर डब्ल्यू एक्स इज इक्वल्स टू डब्ल्यू आर टू द पावर फोर बाय वन प्लस आर टू द पावर फोर, इस वैल्यू को बिठाओ, सो डब्ल्यू एक्स का वैल्यू था डब्ल्यू ब्रैकेट में आर टू द पावर फोर डिवाइडेड बाय वन प्लस आर टू द पावर फोर इंटू एल एक्स बाय। सो इसे हम लोग सिंप्लीफाई करके वी एक्स इज इक्वल्स टू लिख सकते हैं अल्फा वी डब्ल्यू एल एक्स बाय टू, और हियर अल्फा वी का जो वैल्यू है दैट वन इज आर टू द पावर फोर बाय वन प्लस आर टू द पावर फोर, और आर क्या है दैट इज द रेशियो ऑफ एल वाई बाय एल एक्स। तो बाय दिस वे यू कैन कैलकुलेट द शेयर फोर्स और मैक्सिमम शेयर फोर्स अलोंग द शॉर्टर डायरेक्शन। और बहुत सारे डिजाइनर क्या करते हैं, डायरेक्टली डब्ल्यू एल एक्स बाई टू ही ले लेते हैं, क्योंकि
स्लैब के लिए वी आर लिस्ट बॉदर्ड अबाउट द शेयर फोर्सेस, बिकॉज शेयर स्ट्रेसेस बहुत कम जनरेट होता है तो ऑलरेडी शेप होता है, और एक्चुअली निकालना है तो इस फॉर्मूला से निकालना होगा, दैट इज अल्फा वी, और अल्फा वी का वैल्यू है आर टू द पावर 4 बाई 1 प्लस आर टू द पावर 4 इंटू डब्ल्यू फैक्टर्ड लोड एल एक्स बाई 2। तो हम लोगों ने सिंपली सपोर्टेड बीम के लिए ये जो बेंडिंग मोमेंट कोएफिशिएंट जो वैल्यूज 27 में दिया हुआ है उसको हम लोग डिराइव करके देखें कि उसका इक्वेशन और मोमेंट का इक्वेशन कैसे आता है। तो सिंपली सपोर्टेड के लिए एक स्पैन था, सपोर्ट कंडीशन हमें पता है सिंपली सपोर्टेड है, बट कंटिन्यूअस स्लैब के लिए क्या प्रॉब्लम होगा, डिफरेंट पैनल के लिए इस कंडीशन डिफरेंट है, इसलिए कंटिन्यूअस बीम को हम लोग डायरेक्टली इतना कुछ निकाल के देखो, जब डिजाइन करेंगे इतना कुछ निकालेंगे तो दैट विल बी टाइम कंज्यूमिंग एंड कंफ्यूजिंग ऑल्सो। तो डायरेक्टली हम लोग 26 टेबल 26 को रेफर करेंगे कंटिन्यूअस स्लैब के लिए। अभी 26 को देखते हैं। सो सिंपली सपोर्टेड केस के लिए देखा कि हम लोगों ने बेंडिंग मोमेंट कोएफिशिएंट्स को कैसे निकाल सकते हैं, ओके और इवन हम लोग टेबल नंबर 27 से डायरेक्टली एल वाई बाई एल एक्स रेशियो से निकाल सकते हैं, बट फॉर द कंटिन्यूअस स्लैब जिसमें डिफरेंट पैनल का डिफरेंट एज कंडीशन होगा। सो कंटिन्यूअस स्लैब के लिए टेबल नंबर 26 में बेंडिंग मोमेंट कोएफिशिएंट्स का वैल्यू डिपेंडिंग ऑन, मतलब हमें अल्फा एक्स और अल्फा वाई का वैल्यू कंटिन्यूअस स्लैब के लिए चाहिए फॉर डिफरेंट पैनल। तो यहाँ पे हम लोगों ने एक प्लान को कंसिडर किया, इस प्लान के जरिए हम लोग डिफरेंट एज कंडीशन को समझेंगे। ओके तो ये जो अल्फा एक्स और अल्फा वाई वैल्यू है दैट डिपेंड्स ऑन एल वाई बाय एल एक्स रेशियो एंड एज कंडीशन। सो टेबल नंबर 26 में कंटिन्यूअस स्लैब पैनल के लिए 9 एज कंडीशन गिवेन है, उसी के लिए अभी हम लोग कंटिन्यूअस है तो देखो यहाँ पे नेगेटिव बेंडिंग मोमेंट का कोएफिशिएंट एजेस पे हम लोगों ने डिस्कस किया कि जो सपोर्ट्स होगा वहाँ पे नेगेटिव बेंडिंग मोमेंट और हॉगिंग बेंडिंग मोमेंट होगा, और पॉजिटिव बेंडिंग मोमेंट एट मिड स्पैन, इसके लिए कोएफिशिएंट्स का वैल्यू डिपेंडिंग ऑन द एल वाई बाई एल एक्स रेशियो अल्फा एक्स का वैल्यू और अल्फा वाई का वैल्यू दिया हुआ है। तो एट फर्स्ट हम लोगों को समझना होगा कि कौन सा पैनल को किस एज कंडीशन कैटेगरी में हम लोग डालेंगे, अदरवाइज जब हम लोग स्लैब डिजाइन करेंगे एक्चुअल प्लान के जरिए तो आइडेंटिफाई करना मुश्किल हो जाएगा कि कौन सा स्लैब पैनल कौन सा एज कंडीशन के साथ है। तो एक एक करके इन सारा 9 एज कंडीशन को समझते हैं इस प्लान के जरिए। तो प्लान को पहले ड्रॉ कर लो, उसके बाद हम लोग समझते हैं कि कौन सा पैनल को क्या बोलेंगे। तो पहले जो है दिस वन इज इंटीरियर पैनल। इंटीरियर पैनल का मतलब है एक ऐसा पैनल जिसका, देखो कोई भी स्लैब का 4 एजेस होता है, इंटीरियर पैनल उसी को बोलेंगे जिसका चारों का चार जो साइड्स है वो कंटिन्यूअस होगा। कंटिन्यूअस होगा मतलब इसके इधर भी कोई ना कोई स्लैब रहेगा, इसके इस साइड में भी कोई ना कोई स्लैब रहेगा, इसके इस साइड में भी कोई ना कोई स्लैब रहेगा, अगेन इसके इस साइड में भी कोई ना कोई स्लैब रहेगा, मतलब चारों एजेस कंटिन्यूअस होगा। और जो बेंडिंग मोमेंट कोएफिशिएंट हम लोगों ने डिराइव किया सिंपली सपोर्टेड केस के लिए वो केवल सिंपली सपोर्टेड केस के लिए वैलिड है, क्योंकि हम लोगों ने उसका जो डिफ्लेक्शन निकाला था वो सिंपली सपोर्टेड केस के लिए निकाला था। बट यहाँ पे देखो अगर चारों एज कंटिन्यूअस है मतलब चारों एज को फिक्स मानना होगा, तो डायरेक्टली हम लोग बेंडिंग मोमेंट कोएफिशिएंट को टेबल नंबर 26 से रेफर करेंगे। तो इंटीरियर पैनल, इस मैंने जो यहाँ पे प्लान ड्रॉ किया इसमें से बताओ कि इंटीरियर पैनल कौन सा है जिसका चारों का चार एज कंटिन्यूअस है। तो यहाँ पे एक ही पैनल दिख रहा है जिसका चारों एज कंटिन्यूअस है, देखो इसका ए वाला एज भी कंटिन्यूअस है, ए वाला एज भी कंटिन्यूअस है, ए वाला एज भी कंटिन्यूअस है, ए वाला एज भी कंटिन्यूअस है। दूसरा क्या बोल रहा है, दूसरा बोल रहा है कि वन शॉर्ट एज कंटिन्यूअस। तो एक स्लैब का दो शॉर्ट एज होता है और दोनों लॉन्गर एज होता है, एल एक्स से एल वाई एल वाई। बट यहाँ पे क्या बोल रहा है, वन शॉर्ट एज इज कंटिन्यूअस, ओनली वन शॉर्ट एज इज कंटिन्यूअस। तो यहाँ पे देखो कौन सा स्लैब पैनल इस कंडीशन के अंदर आएगा, ए वाला। इसको देखो एक शॉर्टेज तुम्हारा कंटिन्यूअस है ए वाला शॉर्टेज, बट ए वाला शॉर्टेज जो है वो डिसकंटिन्यूअस है, क्योंकि हम लोगों ने इस प्लान के लिए ए जो डायरेक्शन का डिस्टेंस है इसे शॉर्टर स्पैन लिया एल एक्स और इस डायरेक्शन को लॉन्गर स्पैन लिया एल वाई। ए दो हो जाएगा, ए भी दो नंबर कैटेगरी में आएगा। ओके नाउ तीन नंबर पे देखते हैं कि वन लॉन्ग एज डिसकंटिन्यूअस, दोनों लॉन्ग एज में से एक लॉन्ग एज डिसकंटिन्यूअस होगा और बाकी सारा एज कंटिन्यूअस होगा। तो यहाँ पे देखो कौन सा कंडीशन में आएगा, ए वाला तीन नंबर पे आएगा, ए भी तीन नंबर पे आएगा, क्योंकि इसका ए जो एज है ए डिसकंटिन्यूअस है और ए लॉन्गर एज है, इसके लिए भी ए लॉन्गर एज है डिसकंटिन्यूअस है। हम लोगों ने सारा इन डायरेक्शन का जितना भी लेंथ है इसे लॉन्गर डायरेक्शन का लेंथ माना समझने के लिए बस, और इस डायरेक्शन का लेंथ को छोटा डायरेक्शन का लेंथ माना, ठीक। तो तीन नंबर कंडीशन आ गया। चार नंबर पढ़ो क्या है,
टू एडजेसेंट एजेस आर डिसकंटिन्यूअस। टू एडजेसेंट एज मतलब दो अगल बगल का जो एज है, आइदर ए दो एज हो सकता है या फिर ए दो एज हो सकता है या फिर ए दो एज हो सकता है, एडजेसेंट एजेस और डिसकंटिन्यूअस होना होगा। देखो कौन सा है यहाँ पे, ए वाला, इसका ए दो एडजेसेंट एजेस डिसकंटिन्यूअस है। दिस वन इज ऑल्सो, इसका भी ए दो एडजेसेंट एजेस डिसकंटिन्यूअस है। दिस वन इज ऑल्सो, तो ये सारा चार नंबर कैटेगरी में जाएगा, चार चार चार। उसके बाद देखो पांच नंबर पे, टू शॉर्ट एजेस डिसकंटिन्यूअस, दोनों शॉर्ट एज डिसकंटिन्यूअस होगा। शॉर्ट एज दो डिसकंटिन्यूअस होगा, तो कहाँ पे मिल रहा है, ए वाला पोर्शन, इसका दोनों शॉर्ट एज तुम्हारा डिसकंटिन्यूअस है कि नहीं। ओके सो ये लिख सकते हैं हम लोग, दोनों शॉर्ट एज डिसकंटिन्यूअस है। नाउ छह नंबर क्या बोल रहा है, टू लॉन्ग एजेस डिसकंटिन्यूअस, दोनों लॉन्ग एज जो होगा, लॉन्गर एजेस, दैट विल बी डिसकंटिन्यूअस। तो यहाँ पे देखो ये जो पैनल है इसका दोनों लॉन्गर एजेस डिसकंटिन्यूअस है, बट बाकी दो शॉर्टर एजेस कंटिन्यूअस है, तो ये जाएगा सिक्स नंबर पे। नाउ सेवन नंबर पे देखो क्या बोल रहा है, थ्री एजेस डिसकंटिन्यूअस, तीन एज डिसकंटिन्यूअस है, बट यहाँ पे एक और भी एक फंक्शन दिया हुआ है कि वन लॉन्ग एज कंटिन्यूअस होगा, तीन डिसकंटिन्यूअस बट एक लॉन्गर जो एज होगा वो कंटिन्यूअस होगा, तो वो कौन सा होगा, देखो सात नंबर, तीनों एज डिसकंटिन्यूअस बट लॉन्गर एक एज कंटिन्यूअस होगा, तो ये वाला, इसका लॉन्गर एज कंटिन्यूअस है, बाकी तीन एज डिसकंटिन्यूअस है, सात नंबर। आठ नंबर क्या बोल रहा है, थ्री एजेस डिसकंटिन्यूअस, थ्री एजेस डिसकंटिन्यूअस बट वन शॉर्ट एज इज कंटिन्यूअस, तो यहाँ पे देखो एक दो तीन, तीनों एजेस डिसकंटिन्यूअस है बट एक शॉर्टर एज, यही तो शॉर्टर एज है, दिस वन इज एलेक्स कंटिन्यूअस, तो ये हो गया तुम्हारा आठ नंबर। अभी नौ नंबर क्या बोल रहा है, नौ नंबर है फोर एजेस डिसकंटिन्यूअस बट इट्स ए रिस्ट्रेंट स्लैब, मतलब बीम कॉलम कॉम्बिनेशन से बना हुआ है, सो दिस विल लुक लाइक बीम कॉलम कॉम्बिनेशन से बना हुआ एक स्लैब। मैं इसका एक डायग्राम दिखाऊंगा, दिस वन हेल डाउन स्लैब मतलब रिस्ट्रेंट स्लैब, इसके चारों ओर में तुम्हारा टॉर्सनल एनफोर्समेंट प्रोवाइडेड है। ओके नाइन नंबर के लिए देखेंगे, तो हम लोगों ने क्या देखा कि डिपेंडिंग ऑन द एज कंडीशन देयर आर नाइन डिफरेंट स्लैब पैनल्स, और इसके लिए देखो कोएफिशिएंट का वैल्यूज अलग अलग दिया हुआ है, अलग अलग कोएफिशिएंट का वैल्यूज मतलब हम लोगों का जो मोमेंट होगा एम एक्स इक्वल्स टू, हम लोग क्या जानते हैं, अल्फा एक्स डब्ल्यू इंटू एल एक्स स्क्वायर, और एम वाई क्या जानते हैं, अल्फा वाई डब्ल्यू इंटू एल एक्स स्क्वायर। सो हमें अल्फा एक्स और अल्फा वाई का वैल्यू फाइंड आउट करना डिपेंडिंग ऑन द एज कंडीशन बहुत जरूरी है, नहीं तो फिर हम लोग जो प्रॉपर डिजाइन नहीं कर पाएंगे या फिर प्रॉपर जो बेंडिंग मोमेंट का वैल्यू है वो नहीं निकाल पाएंगे। तो अभी हम लोगों ने नौ एज कंडीशन देखा, तो आप लोग भी किसी ना किसी रूफ के अंडर बैठे हुए हो, अब देखो आइडेंटिफाई करो जिस घर में बैठे हुए हो उसका ऊपर जो स्लैब है वो स्लैब कौन सा एज कंडीशन के, कौन सा एज कंडीशन का है। ओके कौन सा एज कंडीशन का है पहले आइडेंटिफाई करो, उसके बाद उसी स्लैब को तुम लोग डिजाइन करना, कैसे डिजाइन करोगे वो बताएंगे। एक क्लियर हुआ कि कंटिन्यूअस के लिए हम लोग बेंडिंग मोमेंट कोएफिशिएंट को कैसे निकालेंगे, चलो क्विकली एक न्यूमेरिकल एग्जांपल सॉल्व करते हैं तो और भी क्लियर होगा। और ये देखो नौ नंबर वाला केस, चारों एज डिसकंटिन्यूअस है, चारों एज ही तुम्हारा डिसकंटिन्यूअस है बट इट्स सपोर्टेड ऑन बीम कॉलम स्ट्रक्चर और फ्रेम स्ट्रक्चर, दैट मीन्स इट्स ए रिस्ट्रेंट स्लैब, आएंगे रिस्ट्रेंट स्लैब क्या है, अनरिस्ट्रेंट स्लैब क्या है इसमें, तो बेंडिंग मोमेंट और बेंडिंग मोमेंट कोएफिशिएंट का वैल्यू कैसे निकाला जाएगा वो आइडिया मिला। एक प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं तो और क्लियर होगा ये। तो हियर फाइंड आउट द बेंडिंग मोमेंट कोएफिशिएंट फॉर ए स्लैब पैनल 6 मीटर इंटू ए 4 मीटर इंटू 6 मीटर हुज वन शॉर्ट एज इज कंटिन्यूअस, वन शॉर्ट एज, लुक यहाँ पे बोल दिया एज कंडीशन क्या है, वन शॉर्ट एज इज कंटिन्यूअस, बट जब लोग तुम लोग एक प्लान को लेके डिजाइन करोगे देन यू नीड टू आइडेंटिफाई फर्स्ट कि व्हिच एज कंडीशन इज दैट, सो वन शॉर्ट एज इज कंटिन्यूअस, द स्लैब इज सब्जेक्टेड टू टोटल लोड ऑफ 6 kN/m², कैलकुलेट द मोमेंट ऑल्सो। ओके नो प्रॉब्लम, तो अगर हमें अल्फा एक्स और अल्फा वाई का वैल्यू निकालना है देन पहले हम लोग डायरेक्टली चलो टेबल पे चलते हैं, टेबल नंबर ए तो एज कंडीशन वाला है तो हम लोग को जाना है टेबल नंबर 26 में, तो टेबल नंबर 26 में चलते हैं और वहीं पे हम लोग इसको सॉल्व करेंगे। सो यहाँ पे जो दिया हुआ है एल एक्स का वैल्यू दिया हुआ है 4 मीटर, एल वाई का जो वैल्यू दिया हुआ है वो है 6 मीटर, सो एल वाई बाय एल एक्स जो रेशियो हो जाएगा दैट विल बिकम 6/4 इज इक्वल्स टू 1.5,
और एज कंडीशन दिया हुआ है, देखो वन शॉर्ट एज कंटिन्यूअस, तो वन शॉर्ट एज कंटिन्यूअस है तो नेगेटिव मिलेगा अल्फा एक्स का वैल्यू और पॉजिटिव अल्फा एक्स का वैल्यू मिलेगा। देखो हम लोगों का जो एल वाई बाई एल एक्स रेशियो कितना हुआ है 1.5, तो 1.5 के कॉरस्पॉन्डिंग हमें इन दो वैल्यूज को लेना है, अल्फा एक्स के लिए और अल्फा वाई के लिए, इन दोनों वैल्यूज को लेना है। तो पहले देखो नेगेटिव मोमेंट एट द कंटिन्यूअस एज, तो नेगेटिव अल्फा एक्स नेगेटिव कितना हो जाएगा, अल्फा एक्स नेगेटिव 0.057, 0.057। अल्फा एक्स पॉजिटिव कितना हो जाएगा, पॉजिटिव मोमेंट एट द मिड स्पैन 0.044। सिमिलरली अल्फा वाई, देखो ये क्या है अल्फा वाई का वैल्यू, और अल्फा वाई का वैल्यू एल वाई बाई एल एक्स के ऊपर डिपेंड नहीं करता है, डायरेक्टली ऑल द केसेस के लिए दिया हुआ है, बट अल्फा एक्स का वैल्यू एल वाई बाई एल एक्स रेशियो के ऊपर और एज कंडीशन दोनों के ऊपर डिपेंड करता है। तो अल्फा वाई पॉजिटिव इसका वैल्यू हो जाएगा, पहले नेगेटिव को लिखते हैं, हम लोग नेगेटिव लिख रहे हैं पहले, तो नेगेटिव को लिखो हो जाएगा 0.037, एंड अल्फा वाई पॉजिटिव का जो वैल्यू हो जाएगा 0.028। तो बेंडिंग मोमेंट कोएफिशिएंट निकल गया, अभी हमें मोमेंट्स निकालना है। चलो मोमेंट्स भी निकाल लेते हैं क्विकली। तो हमें दो मोमेंट मिलेगा, एक पॉजिटिव मोमेंट और एक नेगेटिव मोमेंट। सो अगर हम लोग एक्स डायरेक्शनल मोमेंट निकालेंगे, एम एक्स पॉजिटिव, पॉजिटिव मोमेंट जो होगा इज इक्वल टू व्हाट वी कैन राइट, अल्फा एक्स पॉजिटिव डब्ल्यू इंटू एल एक्स स्क्वायर। अभी हमें डब्ल्यू क्या है, दैट इज द फैक्टर्ड लोड, बट क्वेश्चन में जो दिया हुआ था दैट इज द कैरेक्टरिस्टिक लोड, तो हमें क्या करना होगा, फैक्टर्ड लोड निकालना होगा। तो डब्ल्यू इज इक्वल टू 1.5 फैक्टर ऑफ सेफ्टी डेड लोड और लाइव लोड कॉम्बिनेशन के लिए इंटू सिक्स, सिक्स दिया हुआ था किलो न्यूटन पर मीटर स्क्वायर, सो दैट विल कम्स एज 9 किलो न्यूटन पर मीटर स्क्वायर। तो अभी पुट करो वैल्यू, अल्फा एक्स का पॉजिटिव का वैल्यू कितना आया है 0.044 इंटू 9 इंटू एल एक्स का जो वैल्यू था वो था 4 किलो न्यूटन मीटर पर मीटर, सो दैट विल कम्स एज 6 पॉइंट, कैलकुलेशन को एक बार चेक करना तुम लोग, 3 3 6 किलो न्यूटन मीटर पर मीटर। सिमिलरली एम एक्स नेगेटिव का भी वैल्यू निकालो, अल्फा एक्स नेगेटिव डब्ल्यू एल एक्स स्क्वायर, तो अल्फा एक्स नेगेटिव का वैल्यू कितना है 0.057 इंटू 9 इंटू 4 स्क्वायर, एंड द यूनिट शुड बी किलो न्यूटन मीटर पर मीटर पर मीटर। सो दिस वैल्यू विल कम्स एज 8.208 किलो न्यूटन मीटर पर मीटर। नाउ द क्वेश्चन इज कि ये एक्स डायरेक्शन में दो मोमेंट मिला, एक पॉजिटिव मोमेंट एक नेगेटिव मोमेंट, एक्स डायरेक्शन का जब हम लोग डिजाइन करेंगे रेनफोर्समेंट कौन सा मोमेंट को लेंगे, जिस मोमेंट का इंटेंसिटी ज्यादा होगा, तो ऑब्वियसली नेगेटिव मोमेंट का इंटेंसिटी ज्यादा हो रहा है, तो डिजाइन के लिए मैक्सिमम बेंडिंग मोमेंट अलोंग द एक्स डायरेक्शन हो जाएगा इन नेगेटिव मोमेंट, हमें बस इंटेंसिटी चाहिए। ओके सिमिलरली हम लोग वाई डायरेक्शन के लिए भी निकाल सकते हैं, तो वाई डायरेक्शन के लिए तुम लोग निकालो और निकाल के तुम लोग बताना कि अल्फा एम एक्स एम वाई पॉजिटिव मोमेंट अलोंग वाई डायरेक्शन और नेगेटिव मोमेंट अलोंग वाई डायरेक्शन कितना हो रहा है। उन दोनों मोमेंट्स में से हमें लेना होगा जो मोमेंट का वैल्यू मैक्सिमम होगा, और नेगेटिव मोमेंट का वैल्यू ही मैक्सिमम होता है। तो आई होप एक क्लियर हुआ कि स्लैब पैनल का जो बेंडिंग मोमेंट और बेंडिंग मोमेंट कोएफिशिएंट्स है वो कैसे निकाला जाता है। नाउ अभी आते हैं हम लोग टॉर्सनल रेनफोर्समेंट पे। तो उससे पहले हम लोगों को जानना जरूरी है कि हम लोग ये जो टू ए स्लैब है इसे दो कैटेगरी में डिवाइड करते हैं, एक है रिस्ट्रेंट स्लैब और एक है अनरिस्ट्रेंट स्लैब। तो रिस्ट्रेंट स्लैब किसे बोलते हैं, तो स्लैब में अगर मान लो कि एक बिल्डिंग है और इसका ये जो टॉप स्लैब है तो स्लैब का जो टेंडेंसी होता है वो क्या होता है कि कॉर्नर पे टॉर्सन के वजह से ये जो कॉर्नर्स है एक कॉर्नर ऐसे करके लिफ्ट अप हो जाते हैं ऊपर की तरफ, ऐसे करके उठ जाता है कॉर्नर्स, एक कॉर्नर भी उठ सकता है टॉर्सन के वजह से। तुम लोगों ने देखा होगा कॉपी बुक वगैरह में जो पहला वाला पेज है वो भी ऊपर की तरफ उठ जाता है, तो इस कॉर्नर जो है ये जो लिफ्ट अप हो रहा है टॉर्सन के वजह से, अगर इस लिफ्ट अप को हम लोग
प्रिवेंट कर दिया बाय यूजिंग द टॉर्जन रेनफोर्समेंट, तो उस काइंड ऑफ स्लैब को बोलते हैं रिस्ट्रेंट स्लैब। और जिसमें ये टॉर्जन रेनफोर्समेंट प्रोवाइडेड नहीं होता है उस स्लैब्स को बोलते हैं अनरिस्ट्रेंट स्लैब। नाउ हम लोगों को जानना जरूरी है ये जो मैंने बोला कि टॉर्जन रेनफोर्समेंट प्रोवाइड करते हैं कॉर्नर पे वो कैसे किया जाता है और कौन सा स्लैब के लिए हम लोग करेंगे रियल स्ट्रक्चर के लिए। तो चलो कोड का फॉर्मूला में चलते हैं। कोड में दिया हुआ है एनेक्स का डी में है D1.8 क्या बोल रहा है, टॉर्जन रेनफोर्समेंट शैल बी प्रोवाइडेड एट एनी कॉर्नर वायर द स्लैब इज सिंपली सपोर्टेड ऑन बोथ एजेस मीटिंग एट द कॉर्नर। मतलब बोल रहा है कि हमें अगर हम लोगों के पास एक स्लैब है सिंपली सपोर्टेड स्लैब है, फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे हम लोग अगर एक ड्रॉ करेंगे, यहाँ पे ड्रॉ करते छोटा करके, अगर इसका चारों एज सिंपली सपोर्टेड है, मोर ओवर कि चारों एज अगर डिसकंटिन्यूअस है तो हर एक कॉर्नर पे हमें सिंपली सपोर्टेड केस के लिए हर एक कॉर्नर पे हमें टॉर्जन रेनफोर्समेंट को प्रोवाइड करना होगा टू प्रिवेंट द लिफ्ट अप। ओके मतलब हमें जो कॉर्नर चाहिए उस कॉर्नर का दो एजेस को डिसकंटिन्यूअस होना होगा, डिसकंटिन्यूअस होना होगा, ठीक है, डिसकंटिन्यूअस होना होगा, तब जाके हम लोग उस कॉर्नर पे टॉर्जन रेनफोर्समेंट प्रोवाइड करेंगे टू प्रिवेंट द लिफ्ट अप। ओके तो देखो यहाँ पे हम लोगों ने एक सिंपली सपोर्टेड स्लैब लिया, तो इसका चारों का चारों एज तुम्हारा क्या है, दिस इज डिसकंटिन्यूअस, तो हर एक कॉर्नर पे हमें टॉर्जन रेनफोर्समेंट प्रोवाइड करना होगा। बट अभी कितना टॉर्जन रेनफोर्समेंट प्रोवाइड करेंगे, वही बोल रहा है कि जो टॉर्जन रेनफोर्समेंट देना होगा इट शैल कंसिस्ट ऑफ टॉप एंड बॉटम रेनफोर्समेंट ईच लेयर ऑफ बार प्लेस्ड पैरेलल टू द साइड ऑफ द स्लैब एंड एक्सटेंडिंग फ्रॉम द एजेस ए मिनिमम डिस्टेंस 1/5 ऑफ द शॉर्टर स्पैन। तो इसका जो लेंथ रखना होगा सपोर्ट से इसको कितना डिस्टेंस तक देंगे वो है L x/5 तक बोथ द डायरेक्शन, शॉर्टर स्पैन बाय 5 L x/5 तक, और ये देना होगा एज ए फॉर्म ऑफ टू लेयर हुक ऐसे करके प्रोवाइड होगा। यहाँ पे देखो यहाँ पे मैंने ड्राइंग बनाया है इससे समझने के आसान होगा, मतलब टू लेयर हुक में ऐसे करके एक इधर से जाएगा इस लेयर हुक इधर आ गया, सिमिलरली इस डायरेक्शन से भी एक आया ऐसे करके इधर आ गया, तो ए आएगा एज ए फॉर्म ऑफ यू टाइप ऑफ हुक और टू लेयर में हो, मतलब एक एक हुक दोनों डायरेक्शन में जाएगा, तो ईच लेयर में जो रेनफोर्समेंट देंगे, यहाँ पे तो देखो लेयर्स बहुत सारा है, इस डायरेक्शन में लेयर है, इस डायरेक्शन में लेयर है, बॉटम पे भी लेयर है, तो ईच डायरेक्शन पे जो लेयर होगा अगर मेरा दोनों एज डिसकंटिन्यूअस है तो ईच लेयर में जो टॉर्जन रेनफोर्समेंट देंगे उसका वैल्यू होगा 3/4 ऑफ ACX दिया हुआ है। देखो द एरिया ऑफ रेनफोर्समेंट इन ईच ऑफ दिस फोर लेयर्स शैल बी 3/4 ऑफ द एरिया रिक्वायर्ड फॉर द मैक्सिमम मिड स्पैन मूवमेंट इन द स्लैब। ओके मतलब मैक्सिमम मिड स्पैन मूवमेंट एक्स डायरेक्शन में होगा, तो एक्स डायरेक्शन का जो AST होगा वो ASTX होगा, और ASTX को हम लोग कैसे कैलकुलेट करेंगे, अकॉर्डिंग टू मोमेंट अलोंग द एक्स डायरेक्शन। सो एक एक लेयर में 3/4 ऑफ ASTX को प्रोवाइड करना होगा, और जो टॉर्जनल एनफोर्समेंट होगा ऐसे यू टाइप हुक में टॉप और बॉटम लेयर में जाएगा इस डायरेक्शन में भी, सिमिलरली मतलब ए इधर से गया टॉप और बॉटम लेयर ऐसे गया, सारा का सारा बार ऐसे करके प्लेस किया, सिमिलरली इस डायरेक्शन पे भी टॉप से गया और यू टाइप ऑफ हुक होके इधर चला गया, तो हमें चार लेयर मिल रहा है, तो एक लेयर में 3/4 ऑफ ACX और उसका जो लेंथ देना होगा फ्रॉम द सपोर्ट, बार बार मैं बोल रहा हूँ फ्रॉम द सपोर्ट L x/5। तो ए गया तुम्हारा, अगर एजेस डिसकंटिन्यूअस है दोनों एजेस तुम्हारा कॉर्नर बनने के लिए तुम्हें दो एज चाहिए, अगर दो एज डिसकंटिन्यूअस है तो दिस अमाउंट ऑफ रेनफोर्समेंट शुड बी प्रोवाइडेड। और यहाँ पे देखो क्या बोल रहा है D1.9 पे, टॉर्जन रेनफोर्समेंट इक्वल टू हाफ दैट डिस्क्राइब्ड इन D1.8 शैल बी प्रोवाइडेड एट ए कॉर्नर कंटेंड बाय एजेस ओवर ओनली वन ऑफ व्हिच स्लैब इज कंटिन्यूअस। मतलब ये बोल रहा है कि अगर ऐसा कंडीशन आए जिसमें तुम्हारा एक एज कंटिन्यूअस है दूसरा एज डिसकंटिन्यूअस है, एक कंटिन्यूअस है बट दूसरा डिसकंटिन्यूअस है, तब हमें जो देना होगा इच लेयर पे 3/8 ऑफ ACX। तो इस चीज को भी समझते चलो एक डायग्राम के जरिए कि डिसकंटिन्यूअस है मतलब क्या बोल रहे हैं। अच्छा यहाँ पे देखो तो अगर हम लोग देखेंगे से मान लो कि हम लोग इस पैनल को कंसिडर कर रहे हैं, तो इस पैनल के लिए अगर मैं इस कॉर्नर और इस कॉर्नर को देखूंगा, मतलब चारों कॉर्नर को चलो हम लोग आइडेंटिफाई करते हैं एक एक करके, ये जो कॉर्नर है ये तो कंटिन्यूअस है, मतलब यहाँ पे हमें कोई भी टॉर्जनल रेनफोर्समेंट प्रोवाइड करने की जरूरत नहीं है, ये जो कॉर्नर है यहाँ पे देखो ये जो साइड है दोनों कंटिन्यूअस है, बट ये जो कॉर्नर है कॉर्नर नंबर 1 कॉर्नर नंबर 2 इसमें क्या देख रहे हैं,
कि मेरा ए जो एज है, दिस एज इज कंटिन्यूअस बट दिस एज इज नॉट कंटिन्यूअस। सिमिलरली दो नंबर के लिए भी, ए जो एज है दिस वन इज कंटिन्यूअस बट दिस वन इज नॉट कंटिन्यूअस। तो इस केस के लिए इस कॉर्नर पे जो टॉर्सनल एनफोर्समेंट हमें प्रोवाइड करना होगा, सिमिलरली वही यू टाइप ऑफ हुक बोथ द डायरेक्शन, इस कॉर्नर पे और इस कॉर्नर पे, सिमिलरली इन सारा कॉर्नर जहाँ पे ऐसा है प्रोवाइड करना होगा। और उसके लिए जो लेंथ होगा, लेंथ सेम रहेगा एल एक्स बाई फाइव बोथ द डायरेक्शन, इस डायरेक्शन से भी एल एक्स बाई फाइव। बट इस कंडीशन के लिए जो ईच लेयर में रेनफोर्समेंट हो जाएगा वो हो जाएगा 3/8 ऑफ एस टी एक्स। तो क्या सीखा अभी इससे बताओ, कि ये सोच लो कि ये एकदम टॉप फ्लोर है, रूफ फ्लोर का प्लान है। अब बताओ कि एस थ्री के लिए हम लोग इस कॉर्नर पे कितना टॉर्सनल एनफोर्समेंट देंगे और इस कॉर्नर पे कितना टॉर्सनल एनफोर्समेंट देंगे, तो ऑल क्लियर होगा। से मान लो S3 के लिए इसका कॉर्नर का नाम दिया वन, इस कॉर्नर का नाम दिया टू, और ये तुम्हारा एकदम टॉप रूफ स्लैब है, क्योंकि हमें टॉप रूफ स्लैब पे ही प्रोवाइड करना, उसमें आते हैं अभी। अब बताओ कि इसमें कहाँ पे कौन सा टॉर्सनल एनफोर्समेंट देंगे। तो एक नंबर कॉर्नर, एक कॉर्नर क्या देख रहे हैं, दोनों का दोनों एज डिसकंटिन्यूअस है। तो इस कॉर्नर पे जो टॉर्सनल एनफोर्समेंट हमें प्रोवाइड करना होगा वो इच लेयर में टॉर्सनल एनफोर्समेंट जाएगा 3/4 ऑफ एस टी एक्स, और इसका जो लेंथ होगा दोनों डायरेक्शन से सपोर्ट से लेंथ होगा एल एक्स बाई फाइव। बट इस कॉर्नर पे क्या देख रहे हैं, ए वाला जो एज है डिसकंटिन्यूअस है बट ए वाला एज कंटिन्यूअस है। तो इस कॉर्नर पे जो टॉर्सनल एनफोर्समेंट हम लोग प्रोवाइड करेंगे उसका इच लेयर में जो वैल्यू होगा वो हो जाएगा इसका हाफ, मतलब 3/8 ऑफ एस टी एक्स। और एस टी एक्स हम लोग कैसे निकालेंगे, कॉरस्पोंडिंग एम एक्स के कॉरस्पोंडिंग हम लोगों को एस टी एक्स मिलेगा, और एम एक्स का ही वैल्यू सबसे ज्यादा मिलेगा, नेगेटिव एम एक्स का वैल्यू, तो एस टी एक्स भी ज्यादा होगा। तो आई होप ये क्लियर हुआ कि टॉर्सनल एनफोर्समेंट हमको कहाँ देना है और कैसे देना है। जब हम लोग डिजाइन करेंगे, नेक्स्ट क्लास में एक डिजाइन करेंगे, तब ये और क्लियर हो जाएगा कि इसका वैल्यू कैसे निकाला जाता है वगैरह वगैरह। नाउ द क्वेश्चन इज कि एक अगर हम लोगों के पास एक्चुअल बिल्डिंग है, एक फ्रेम स्ट्रक्चर है, तो उसमें कहाँ पे क्या देंगे। से मान लो कि यहाँ पे मैंने एक्चुअल बिल्डिंग जो फ्रेम स्ट्रक्चर है उसे ड्रॉ किया, तो क्या बताया था कि इसमें जो स्लैब्स होता है, सारा स्लैब्स है, ये भी तुम्हारा स्लैब है, ये भी स्लैब है, ये भी स्लैब है, तो जो टॉप स्लैब होता है उसे बोलते हैं हम लोग रूफ, रूफ, और जो बाकी इंटरमीडिएट स्लैब्स होता है उसे बोलते हैं फ्लोर, मतलब जिस स्लैब को हम लोग यूटिलिटी पर्पज के लिए यूज करते हैं। रूफ को कोई यूज करता है, कोई यूज नहीं करता है, तो पहले वाला वीडियो में मैं इसको क्लियर किया था। तो जो इंटरमीडिएट फ्लोर्स है उसमें हमें टॉर्सनल एनफोर्समेंट देते नहीं है, क्यों, क्योंकि ऑलरेडी इसके ऊपर वेट वगैरह रहता है, दूसरा फ्लोर का वॉल्स का वेट सब कुछ। बट ये जो टॉप रूफ है इस रूफ में हमें टॉर्सनल एनफोर्समेंट प्रोवाइड करना होगा। और तुम लोग देखना कि जो पैरापिट वॉल्स वगैरह दिया हुआ होता है, एक तो है फॉर सेफ्टी पर्पज, दूसरा होता है टू गिव सम लोड टू दैट स्लैब, ताकि वो लिफ्ट आप जो है मतलब उसे मोर रिस्ट्रेन किया जाए। तो आई होप जो टू स्लैब है उसके डिजाइन कैसे करेंगे, बेंडिंग मोमेंट कोफिशिएंट कैसे निकाला जाता है, टॉर्सनल रेनफोर्समेंट कैसे निकाला जाता है, और जो मेन रेनफोर्समेंट है इसके बारे में हम लोग जब डिटेलिंग करेंगे उस वीडियोज में बताएंगे। तो एक क्लियर हुआ, तो नेक्स्ट क्लास में हम लोग एक टू स्लैब का सिंपली सपोर्टेड के लिए डिजाइन करेंगे, देन एक एज कंडीशन के लिए डिजाइन करेंगे। सो फॉर दिस थैंक यू।